Hi, welcome to Blind Tech Vision. Please subscribe to this channel and turn on notification for latest updates. Don't forget to share my videos with your friends. Thank you and happy watching. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ब्लाइंड टेक विजन। मैं आपका दोस्त मोहम्मद कैफ बोल रहा हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं एक नए ट्यूटोरियल के साथ इस चैनल पर हाजिर हुआ हूँ। आज के ट्यूटोरियल में मैं बताने जा रहा हूँ आपके नाम से नेम रिंगटोन कैसे क्रिएट करते हैं। इससे पहले तो आप लोग सुना होगा दूसरा ऐप से जो नेम रिंगटोन क्रिएट करते थे, लेकिन आज मैं एक वेबसाइट के बारे में बताने जा रहा हूँ। वो वेबसाइट तो बहुत ही अच्छा है फ्रेंड्स। आपको ऐप सब इंस्टॉल करने में उसका एमबी तो लार्ज रहता है, इसके वजह से आप डायरेक्टली वेबसाइट में जाके आपका नेम रिंगटोन क्रिएट कर सकते हैं। ये तो बहुत ही अच्छा है फ्रेंड्स आज का वीडियो। प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करना फ्रेंड्स। जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगा सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वेबसाइट का नाम है prokerala.com। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक देखिए। थैंक यू। Mohammed Kef, you have a call. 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 फ्रेंड्स, आपने सुना होगा अभी मोहम्मद कैफ का नाम का रिंगटोन, उसका बैकग्राउंड में म्यूजिक भी आ रहा था। वैसा ही अभी कैसे क्रिएट करना है आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपका ब्राउज़र क्रोम को ओपन करना है। मैं अभी क्रोम ओपन करता हूँ। क्रोम अभी मिला है मेरे को, उसके ऊपर डबल टैप करके ओपन करता हूँ। अभी क्रोम आने के बाद में उधर होम पर कर्सर है, दूसरा वेबसाइट ओपन होकर रहता है, इसलिए लेफ्ट राइट स्वाइप करना है। अभी इधर सर्च और टाइप वेब एड्रेस, इसके ऊपर कर्सर आया है मेरा। इधर इसके ऊपर अभी डबल टैप करना है। अभी डबल टैप के मेरा कीबोर्ड ओपन हुआ है। फ्रेंड्स, अगर आप इससे पहले क्रोम में कुछ सर्च करके रहते हैं तो उधर आपको स्टार्टिंग में ही टाइप वेब एड्रेस नहीं मिलेगा। आपको क्रोम में जाने के बाद में मोर ऑप्शन पे जाना है। मोर ऑप्शन पर आपको न्यू टैब बोल के सेलेक्ट करना है। उधर न्यू टैब पर सेलेक्ट करने से आपको उधर टाइप वेब एड्रेस बोल के आता है। उसके ऊपर क्लिक करने में आपको क्रोम का कीबोर्ड मिलेगा, टाइप कर सकते हैं। अभी मैं इधर W दबाता हूँ, www.prokerala.com। मैं इससे पहले सर्च किया था इस वेबसाइट को, इसलिए सामने बता रहा है। उस वेबसाइट का भी क्लिक करता हूँ ऊपर। इसके ऊपर अभी क्लिक करके ओपन करता हूँ इस वेबसाइट को। अभी इस वेबसाइट ओपन हुआ है फ्रेंड्स। अभी मैं डायरेक्ट स्वाइप करने के बदला हेडिंग्स लेता हूँ। क्यों? अगर उधर दूसरा बटन पे कुछ बोलते रहता है, इसलिए नेम रिंगटोन मेकर हेडिंग 1 बोला है। अभी डिफॉल्ट लेता हूँ। लेफ्ट टू राइट स्वाइप करता हूँ। शेयर ऑन ट्विटर, शेयर ऑन फेसबुक, शेयर ऑन व्हाट्सएप, स्वाइप करता हूँ। क्रिएट न्यू रिंगटोन है, स्वाइप करता हूँ। म्यूजिक रिंगटोन स्वाइप करता हूँ। मेकर इधर आया फ्रेंड्स। अभी स्टेप 1 एंटर योर नेम, आपका नाम इंग्लिश में एंटर करना है। मैं अभी मेरा नाम एंटर करूंगा। इधर रेड बॉक्स बोला है, इसके ऊपर अभी डबल करता हूँ। कीबोर्ड ओपन होता है, कोई कीबोर्ड ओपन हुआ है। मेरा नाम लिखता हूँ।
मोहम्मद कैफ अभी लिखा हूँ इधर, सो अभी स्वाइप करूँगा। मोहम्मद कैफ बोल के बोला है, अभी लेफ्ट टू राइट स्वाइप करता हूँ, लेफ्ट टू राइट स्वाइप करता हूँ इधर। फिर बोल रहा है इंटर योर नेम इन इंग्लिश। अभी तो आपका नाम जो भी लिखते हैं उसको इंग्लिश में ही लिखना है, दूसरा लैंग्वेज में लिखने पे नहीं लेगा। लेफ्ट राइट स्वाइप करता हूँ। चूज टेक्स्ट मैसेज स्टेप 2 में लेफ्ट राइट स्वाइप करता हूँ। collapse, प्लीज पिक अप द कॉल, इधर सेलेक्ट हुआ है, इधर पॉप अप पे डबल टैप करके ओपन करता हूँ। प्लीज पिक अप द कॉल सेलेक्ट हुआ है, लेफ्ट राइट स्वाइप करता हूँ। someone is calling you, you have a call, you just received the text message, add your custom message, और अब जो भी चाहिए वो कर सकते हो। जो डिफॉल्ट है उसको ही टेक करता हूँ। स्टेप 3 सेलेक्ट बैकग्राउंड म्यूजिक। फोन बेल है, मैं अभी डबल स्वाइप करता हूँ, उसके ऊपर डबल टैप करने में इधर पॉप अप ओपन हुआ है। मैसेज टोन, रोमांटिक, थीम म्यूजिक, अलार्म, मैं अभी रोमांटिक चूज करता हूँ इधर। अभी इधर स्वैप करता हूँ, मेक रिंगटोन है इधर, मेक रिंगटोन पर क्लिक करता हूँ इधर। अब इस डाउनलोड होने के बाद आप इसको आपका कॉल ट्यून भी सेट कर सकते हो। अब हेडिंग्स लेता हूँ, डिफॉल्ट लेता हूँ, लेफ्ट राइट स्वाइप करूंगा। अभी शेयर, अभी इस पेज को आप दूसरी जगह शेयर भी कर सकते हो। अब इधर प्ले बोल के मिला है, प्ले पर डबल टैप करता हूँ। अब सुन रहे होंगे फ्रेंड्स अभी कैसे एक करा है बोल के। Mohammed Kef, please pick up the call. Mohammed Kef, please pick up the call. Mohammed Kef, please pick up the call. और अब ऐसे करके इसको अभी लेफ्ट राइट स्वाइप करता हूँ। डाउनलोड MP3 है और लेफ्ट राइट स्वाइप करता हूँ। M4 और iPhone के लिए कर सकते हैं, मैं डाउनलोड MP3 क्लिक करता हूँ। अभी तो फ्रेंड्स डाउनलोड सक्सेसफुल हुआ है। आपको इस जो अभी डाउनलोड करने वाला फाइल मैनेजर में मिलेगा, आप उधर जाके इसको आपका कॉलर ट्यून सेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। इस लिंक को आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, और आपको दूसरा क्वेरी है तो मेरा नंबर भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उधर से आप मेरे को कांटेक्ट कर सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। Have a nice day.